अभी राम घाट पे और यहाँ पे एक फेस्टिवल चल रहा है महेंद्र क्या है भाई, क्या नाम है? महेंद्र ग्रुप का है या महेंद्र कबीर फेस्टिवल है ना? महेंद्र ग्रुप है, पता नहीं कुछ महेंद्र कबीर फेस्टिवल करके है, वहाँ पे वो चल रहा है, तो देखते हैं कैसा है। पार्टी चल रही है किनारे। On OTT platforms. Abhi, just wait. Composer, singer, songwriter Anadi Nagar has captured the imagination of his audience with his command over free verse, Mukt Chand, and his rendering in musical forms that comprise the unique repertoire of Mehfil, his group of young musicians and powerhouse of talent. Thank you. Anadi Nagar and his mates. Let's give them a big hand. सीन पे आता है जब नई नई शादी हुई है और पैसा कमाने व्यापार के लिए पति जो है अगले दिन पत्नी को छोड़कर चला जाता है और पत्नी अकेली है, उसे याद कर रही है। याद आप वैसे समझिए कि याद तुम्हारी मेरे संग वैसे ही रहती है, याद तुम्हारी मेरे संग वैसे ही रहती है जैसे कोई नदी किले से सट के बहती है, या जैसे कोई नदी घाट से सट के बहती है। याद तुम्हारी मेरे संग वैसे ही रहती है, या याद तुम्हारी रात भर का जागरण दे जाएगी, स्वप्न की भाषा को लेकिन व्याकरण दे जाएगी। तो दुल्हन अकेली है, अपने पति को याद कर रही है जो उसे अगले दिन ही छोड़ के चला गया है। वो सोच रही है कि प्रेम बड़ा है या माया, कंचन बड़ी है या काया। कंचन बड़ी के काया साधो धुम धुम नन धुम धुम नन धुम धुम नन धुम धुम न। कंचन बड़ी के काया साधो दोपहरी की धूप भली या संझा वाली छाया, दोपहरी की धूप भली या संझा वाली छाया। सुख दुख की महिमा को साधो, सुख दुख की महिमा को साधो, मिलकर हमने गाया। कंचन बड़ी के काया साधो, मन को कोई राह न सोचे, मन ही लगे पराया। मन को कोई राह न सोचे, मन ही लगे पराया। सोच रही है पीहर को, सोच रही है पीहर को, दुल्हन का जी भर आया। अरे कंचन बड़ी के काया साधो, दुल्हन जो है अकेली है, याद कर रही है अपने पति को। वो याद करते हुए अपने पति के लिए कहती है, अगर पिशावर जाना था तो मुझको था क्यों प्यार, अगर पिशावर जाना था तो मुझको है क्यों प्यार, अगर पिशावर जाना था तो मुझको है क्यों प्यार। सगुन मुहूर्त में कामन, सगुन मुहूर्त में कामन, किसने है भरमाया। कंचन बड़ी के काया साधो, ठहर में ठहर के देखते हैं। सुना है दिन को से तितलियां सताती हैं, रात को जुगनू ठहर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झरते हैं, सुना है
बोले तो बातों से फूल झरते हैं। ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। तो हम आपके सामने नासिर काज़मी साहब की एक गजल लेके आए हैं। नासिर काज़मी भी कहते हैं कि हमारे घर की दीवारों पे नासिर, हमारे घर की दीवारों पे नासिर उदासी बाल खोले सो रही है। अगर आपको धूम पिचक धूम करने का मन करे तो आप बिल्कुल करिए। ऐसा भी कोई, ऐसा भी कोई सपना जागे, ऐसा भी कोई सपना जागे, साथ मेरे साथ मेरे दुनिया जागे, ऐसा भी कोई सपना जागे। वो जागे जिसे नींद ना आए, वो जागे जिसे नींद ना आए, या कोई मेरे जैसा जागे। ऐसा भी कोई सपना जागे। तो बनारस के घाट पे नासिर काज़मी साहब अगली पंक्तियों में इन हवाओं से क्या क्या जगाते हैं हम देखते हैं। एक शेर है, उसकी याद की बातें सबा में और तो क्या होता होगा, उसकी याद की बातें सबा में और तो क्या होता होगा, यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते होंगे। हवा चले तो हवा चले तो हवा चले तो हवा चले तो जागे जंगल, हवा चले तो जागे जंगल, नाव चले तो नाव चले तो गंगा जागे, नाव चले तो काशी जागे, ऐसा भी कोई सपना जागे। हो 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 रातों में ये रात अमर है, रातों में ये रात अमर है, रातों में रात अमर है, कल जागे तो फिर क्या जागे। ऐसा भी कोई सपना जागे। जैसा मैंने एकदम शुरुआत में कहा था कि हम आ रहे थे और एक आदमी ईश्वर से बात कर रहा था कि खुश रहा शंकर जी। आप देखिए कि नासिर काज़मी अपने ऊपर वाले से कैसे बात करते हैं। वो कहते हैं, दाता की नगरी में नासिर, दाता की नगरी में नासिर, मैं जागूं या दाता जागे। कोई सपना जागे, साथ मेरे दुनिया जागे, ऐसा भी कोई सपना
रे काशिकों हर हर महादेव। जय महादेव। तो जैसे ये एक रंग संगीत था, एक नाटक में इस्तेमाल हुआ था, वैसे ही एक और रंग संगीत सुनाते हैं। ये विजयदान देथा की कहानी दुविधा पे आधारित है, जिस पे आगे चल के शाहरुख खान की फिल्म भी बनी थी, पहेली। तो ये उस सीन पे आता, विजयदान देथा को बिज्जी कहा जाता था, और बिज्जी के जो विचार थे वो भी कबीरदास के विचार के आसपास थे। बस अंतर ये था कि कबीरदास जो बात छंद में कह रहे थे, वही बात बिज्जी जो है वो कहानियों में कह रहे थे। मेरा मानना है कि हर युग में कबीर हुए हैं। बीमार तेरो मास बिकावे, तेरे खाल का करेंगे बिछौना, हीरना हीरना कहे कबीरा जी नो भाई साधो। कहता कबीरा सुनो भाई साधो, गुरु के चरण चेत धरना, ये घाट का सब रास्ता है और ये हमारा हॉस्टल का रास्ता है। सुबह 9:30 बजे हॉस्टल से घूमने, और अभी 9:30 हो गया। तब से घूम रहा हूँ, मैंने बाहर ही नहाया, बाहर ही खाया, मैं तब से हॉस्टल गया भी नहीं हूँ। और अभी मैं हूँ काशी विश्वनाथ मंदिर धाम के सामने। मैं तो मतलब कल घूम आया था, अब मैं कल जाऊँगा। आज का तो एंड करते हैं आज का ट्रैवल, घूमना फिरना। अब कल घूमेंगे जहाँ भी घूमना होगा। अब मैं चाहूँगा खाना खाऊँगा और फिर थोड़ा सा देखते हैं जितना एडिट कर पाऊँगा वीडियो तो एडिट करूँगा। कल मैं आजकल एडिट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा। मैं घूमता रहता हूँ 11 बजे तक, 11-12 बज जाता है घूमते घूमते, ये एडिट नहीं हो पाता है। बस वीडियो बन रहे हैं लगातार। आज ही मैंने मतलब वीडियो बनाया है, कल तो नहीं बनाया। कल मैंने पूरा इंजॉय किया था पूरा दिन। कल वैसे ही मैंबहुत पैदल चला हूँ। कल मैं चला हूँ 27,000 स्टेप्स, मोर मतलब 27,200 कुछ चला हूँ। तो सिंपल सी बात है, कितना चलोगे थक जाओगे। तो कल मैं सीधा गया, खाना खाया, सो गया। कल कुछ भी मैंने रिकॉर्ड नहीं कर पाया। आज मैंने रिकॉर्ड किया, वो मैं कल डालूँगा। शायद कल डालूँगा पता नहीं है। अभी मैं बस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बस रिकॉर्ड एंड रिकॉर्ड। क्या कर सकते, समय नहीं मिल रहा है एडिट करने का बिल्कुल।